Aesop's Fables. Aesop's Fables. Aesop's Fables. The Horse and the Donkey, Ghoda aur Gadha. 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 A horse and a donkey were traveling together. एक घोड़ा और एक गधा एक साथ यात्रा कर रहे थे. A horse and a donkey were traveling together. एक घोड़ा और एक गधा एक साथ यात्रा कर रहे थे. A horse and a donkey were traveling together. एक घोड़ा और एक गधा एक साथ यात्रा कर रहे थे. A horse and a donkey were traveling together. एक घोड़ा और एक गधा एक साथ यात्रा कर रहे थे. A horse and a donkey were traveling together. एक घोड़ा और एक गधा एक साथ यात्रा कर रहे थे. The horse was in fine trappings, while the donkey was carrying heavy weight. The horse was in fine trappings, while the donkey was carrying heavy weight. The horse was in fine trappings, while the donkey was carrying heavy weight. The horse was in fine trappings, while the donkey was carrying heavy weight. The horse was in fine trappings, while the donkey was carrying heavy weight. घोड़ा खुशी खुशी बिना किसी बोझ के आराम से चल रहा था, जबकि गधे के ऊपर भारी वजन लदा था. घोड़ा खुशी खुशी बिना किसी बोझ के आराम से चल रहा था, जबकि गधे के ऊपर भारी वजन लदा था. घोड़ा खुशी खुशी बिना किसी बोझ के आराम से चल रहा था, जबकि गधे के ऊपर भारी वजन लदा था. घोड़ा खुशी खुशी बिना किसी बोझ के आराम से चल रहा था, जबकि गधे के ऊपर भारी वजन लदा था. घोड़ा खुशी खुशी बिना किसी बोझ के आराम से चल रहा था, जबकि गधे के ऊपर भारी वजन लदा था. The donkey looked at the horse and sighed, I wish I were you. गधे ने घोड़े की ओर देखा और आह भरी, काश मैं तुम होता. The donkey looked at the horse and sighed, I wish I were you. गधे ने घोड़े की ओर देखा और आह भरी, काश मैं तुम होता. The donkey looked at the horse and sighed, I wish I were you. गधे ने घोड़े की ओर देखा और आह भरी, काश मैं तुम होता. The donkey looked at the horse and sighed, I wish I were you. गधे ने घोड़े की ओर देखा और आह भरी, काश मैं तुम होता. The donkey looked at the horse and sighed, I wish I were you. गधे ने घोड़े की ओर देखा और आह भरी, काश मैं तुम होता. You are well fed and have no burdens to carry, whereas I am beaten every day and my master gives me only enough food to keep me alive. You are well fed and have no burdens to carry, whereas I am beaten every day and my master gives me only enough food to keep me alive. You are well fed and have no burdens to carry, whereas I am beaten every day and my master gives me only enough food to keep me alive. You are well fed and have no burdens to carry, whereas I am beaten every day and my master gives me only enough food to keep me alive. You are well fed and have no burdens to carry, whereas I am beaten every day and my master gives me only enough food to keep me alive. आपको अच्छा खाना खिलाया जाता है और ढोने के लिए कोई बोझ नहीं है, जबकि मुझे प्रतिदिन पीटा जाता है. मेरे मालिक मुझे इतना भोजन देते हैं जिससे मैं केवल जीवित ही रह पाऊं.
आपको अच्छा खाना खिलाया जाता है और ढोने के लिए कोई बोझ नहीं है, जबकि मुझे प्रतिदिन पीटा जाता है। मेरे मालिक मुझे इतना भोजन देते हैं जिससे मैं केवल जीवित ही रह पाऊं। आपको अच्छा खाना खिलाया जाता है और ढोने के लिए कोई बोझ नहीं है, जबकि मुझे प्रतिदिन पीटा जाता है। मेरे मालिक मुझे इतना भोजन देते हैं जिससे मैं केवल जीवित ही रह पाऊं। आपको अच्छा खाना खिलाया जाता है और ढोने के लिए कोई बोझ नहीं है, जबकि मुझे प्रतिदिन पीटा जाता है। मेरे मालिक मुझे इतना भोजन देते हैं जिससे मैं केवल जीवित ही रह पाऊं। The next day, however, there was a great battle and the horse died. अगले दिन एक बड़ा युद्ध हुआ और घोड़ा बेचारा मारा गया। The next day, however, there was a great battle and the horse died. अगले दिन एक बड़ा युद्ध हुआ और घोड़ा बेचारा मारा गया। The next day, however, there was a great battle and the horse died. अगले दिन एक बड़ा युद्ध हुआ और घोड़ा बेचारा मारा गया। The next day, however, there was a great battle and the horse died. अगले दिन एक बड़ा युद्ध हुआ और घोड़ा बेचारा मारा गया। The next day, however, there was a great battle and the horse died. अगले दिन एक बड़ा युद्ध हुआ और घोड़ा बेचारा मारा गया। The donkey happened to pass the dead horse in the battlefield. युद्ध के मैदान में गधा मरे हुए घोड़े के पास से गुजरा। The donkey happened to pass the dead horse in the battlefield. युद्ध के मैदान में गधा मरे हुए घोड़े के पास से गुजरा। तुमने बेटा आज लेके आया पैसा? कितने पैसे? The donkey happened to pass the dead horse in the battlefield. युद्ध के मैदान में गधा मरे हुए घोड़े के पास से गुजरा। The donkey happened to pass the dead horse in the battlefield. युद्ध के मैदान में गधा मरे हुए घोड़े के पास से गुजरा। The donkey happened to pass the dead horse in the battlefield. युद्ध के मैदान में गधा मरे हुए घोड़े के पास से गुजरा। He looked at the dead horse and said, "Being well fed doesn't keep you safe, I guess. I am lucky that though I live a life of poverty, but I am still alive." He looked at the dead horse and said, "Being well fed doesn't keep you safe, I guess. I am lucky that though I live a life of poverty, but I am still alive." He looked at the dead horse and said, "Being well fed doesn't keep you safe, I guess. I am lucky that though I live a life of poverty, but I am still alive." He looked at the dead horse and said, "Being well fed doesn't keep you safe, I guess. I am lucky that though I live a life of poverty, but I am still alive." He looked at the dead horse and said, "Being well fed doesn't keep you safe, I guess. I am lucky that though I live a life of poverty, but I am still alive." मरे हुए घोड़े की ओर देखते हुए वो उदास होकर बोला, "मुझे लगता है अच्छा खाना ही आपको सुरक्षित नहीं रख सकता। मैं खुशनसीब हूँ कि भले ही मुझे अच्छा खाना नहीं मिलता है, लेकिन मैं फिर भी जिंदा हूँ." मरे हुए घोड़े की ओर देखते हुए वो उदास होकर बोला, "मुझे लगता है अच्छा खाना ही आपको सुरक्षित नहीं रख सकता। मैं खुशनसीब हूँ कि भले ही मुझे अच्छा खाना नहीं मिलता है, लेकिन मैं फिर भी जिंदा हूँ."
मरे हुए घोड़े की ओर देखते हुए वो उदास होकर बोला, मुझे लगता है अच्छा खाना ही आपको सुरक्षित नहीं रख सकता। मैं खुशनसीब हूँ कि भले ही मुझे अच्छा खाना नहीं मिलता है, लेकिन मैं फिर भी जिंदा हूँ। मरे हुए घोड़े की ओर देखते हुए वो उदास होकर बोला, मुझे लगता है अच्छा खाना ही आपको सुरक्षित नहीं रख सकता। मैं खुशनसीब हूँ कि भले ही मुझे अच्छा खाना नहीं मिलता है, लेकिन मैं फिर भी जिंदा हूँ। Moral: You should always feel happy and comfortable the way you are. Moral: You should always feel happy and comfortable the way you are. Moral: You should always feel happy and comfortable the way you are. Moral: You should always feel happy and comfortable the way you are. Moral: You should always feel happy and comfortable the way you are. आप जैसे हैं वैसे ही आपको हमेशा खुश और सहज महसूस करना चाहिए। जैसा भगवान रखे खुश रहना चाहिए। आप जैसे हैं वैसे ही आपको हमेशा खुश और सहज महसूस करना चाहिए। जैसा भगवान रखे खुश रहना चाहिए। आप जैसे हैं वैसे ही आपको हमेशा खुश और सहज महसूस करना चाहिए। जैसा भगवान रखे खुश रहना चाहिए। आप जैसे हैं वैसे ही आपको हमेशा खुश और सहज महसूस करना चाहिए। जैसा भगवान रखे खुश रहना चाहिए। आप जैसे हैं वैसे ही आपको हमेशा खुश और सहज महसूस करना चाहिए। जैसा भगवान रखे खुश रहना चाहिए। घोड़ा और गधा हिंदी में सुनिए। घोड़ा और गधा हिंदी में सुनिए। एक घोड़ा और एक गधा एक साथ यात्रा कर रहे थे। घोड़ा खुशी खुशी बिना किसी बोझ के आराम से चल रहा था, जबकि गधे के ऊपर भारी वजन लदा था। गधे ने घोड़े की ओर देखा और आह भरी, काश मैं तुम होता। आपको अच्छा खाना खिलाया जाता है और ढोने के लिए कोई बोझ नहीं है, जबकि मुझे प्रतिदिन पीटा जाता है। मेरे मालिक मुझे इतना भोजन देते हैं जिससे मैं केवल जीवित ही रह पाऊं। अगले दिन एक बड़ा युद्ध हुआ और घोड़ा बेचारा मारा गया। युद्ध के मैदान में गधा मरे हुए घोड़े के पास से गुजरा। मरे हुए घोड़े की ओर देखते हुए वो उदास होकर बोला, मुझे लगता है अच्छा खाना ही आपको सुरक्षित नहीं रख सकता। मैं खुशनसीब हूँ कि भले ही मुझे अच्छा खाना नहीं मिलता है, लेकिन मैं फिर भी जिंदा हूँ। नैतिक शिक्षा: जैसे है वैसे ही आपको हमेशा खुश और सहज महसूस करना चाहिए। जैसा भगवान रखे खुश रहना चाहिए। बच्चों अगले वीडियो में प्रश्न सुनिए, लिखिए और उत्तर लिखिए। बच्चों अगले वीडियो में प्रश्न सुनिए, लिखिए और उत्तर लिखिए। धन्यवाद। जय हिंद। जय भारत।